Hello kids, welcome back. This is your mentor Neetu. We are doing Cyber Creators computer book by Brain Root of class 3. So today we are doing chapter 2, computer software. Okay, so this is very interesting. Let's start. In this chapter you will learn what is computer software. So before we begin this, find out the names of software installed in your computer. Means operating system, Windows, Windows 11, Windows Linux, okay? So, अभी हम पढ़ते हैं इसके बारे में, what is this? So, what is computer software? अभी आपने first chapter में hardware के बारे में पढ़ा था. Hardware means physical devices, जो हमें दिखाई देते हैं, जिनको हम touch कर सकते हैं, okay? So, what is computer software? Software is a set of instructions that tells a computer how to perform a specific task. Software जो है वो computer को बताता है कि आपने task को कैसे करना है. Okay. It is also referred to as set of programs. Software is necessary to make the computer hardware work. Computer hardware work तभी करेगा जब उसमें software होगा. Okay, you cannot touch software as you can do with hardware. हम इसको टच नहीं कर सकते. The games you play, the application in which music is being played, etc. are examples of software. जो भी हम गेम खेल रहे हैं, जो भी हम म्यूजिक सुन रहे हैं, that is what? Those are software. Okay, so different types of software are used for different types of work. ये हमारे वर्क के ऊपर डिपेंड करता है कि हमें किस टाइप का सॉफ्टवेयर चाहिए. सो सॉफ्टवेयर कैन बी क्लासिफाइड इनटू फॉलोइंग कैटेगरीज. कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की दो कैटेगरी हैं. एक है सिस्टम सॉफ्टवेयर और एक है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर. द फर्स्ट वन इज सिस्टम सॉफ्टवेयर. सिस्टम सॉफ्टवेयर इज अ कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम्स that controls the overall operation and working of the computer system. ये क्या है जो control करता है overall working को computer system के. The operating system is an example of system software. OS, operating system, is an example of system software. The operating system controls the overall activities of a computer. It acts as an interface between the user and the hardware and enables them to work together. Software operating system की help से हम और hardware, user and hardware आपस में work कर सकते हैं. अगर software ही नहीं होगा, operating system ही नहीं होगा, तो we are not able to work on the computer. Okay, so it's very essential. Next, Windows, Linux, Unix and Mac OS are examples of computer-based operating system and iOS and Android are examples of mobile-based operating system. Computer के अलग operating system है जिसमें Windows है, Linux है, Unix है और mobile के जो है जैसे Android phone है या एप्पल फोन है तो उनके ये ऑपरेटिंग सिस्टम है एंड्रॉयड एंड आईओएस. ओके, नाउ विंडोज 11, लाइनक्स, मैक ओएस, एंड्रॉयड विद आइकन्स दे हैव गिवन अस. ओके, इसके आइकन्स को आप ध्यान से देखें, यू शुड नो. ओके, नाउ फंक्शंस ऑफ एन ऑपरेटिंग सिस्टम. अब एक ऑपरेटिंग सिस्टम के क्या फंक्शंस हैं. द मेन फंक्शंस आर The first one, it controls the working of all input and output devices. Input devices hai, output devices hai, unki working ko control karna. It provides security by means of passwords to prevent misuse of a computer. Iski help se hum apne jo bhi hamara data hai, जो भी हमने स्टोर किया है कंप्यूटर पे, उसको हम सेफ रख सकते हैं बाय द हेल्प ऑफ पासवर्ड्स और पिन. जैसे हम फोन में पिन डाल देते हैं, पासवर्ड डाल देते हैं. ओके, सो इसकी हेल्प से हम अपने कंप्यूटर को
मिसयूज होने से बचा सकते हैं, राइट? सो इट लेट्स यू क्रिएट एंड मैनेज फाइल्स एंड फोल्डर्स फॉर स्टोरिंग इन्फॉर्मेशन इन अ कंप्यूटर एफिशिएंटली, और इसकी हेल्प से हम फाइल्स एंड फोल्डर्स को अपना और जो भी हमारे इंफॉर्मेशन है उसको हम कंप्यूटर में ईजली मैनेज कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं. इट एलोकेट्स मेमोरी टू वेरियस प्रोग्राम्स व्हेन एवर रिक्वायर्ड. इट ऑल्सो फ्रीज द मेमोरी व्हेन इट इज़ नॉट इन यूज़. हमें जब मेमोरी चाहिए तो इसकी हेल्प से हम क्रिएट कर सकते हैं, और जब हमें मेमोरी को उसको लाइक हम कुछ ऑप्शन फ़ोन में आपने देखा होगा कुछ ऑप्शन डिलीट करते हैं, फ़ोटोज़ हैं जो अब हमें नहीं चाहिए उनको डिलीट करने का भी ऑप्शन होता है. सो दैट इज़ अकॉर्डिंग टू ऑपरेटिंग सिस्टम. तो ये सब काम किसके हैं? ऑपरेटिंग सिस्टम के, यानी वर्किंग देखना इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस की, और डाटा को सिक्योर करना, और फाइल्स और जो भी हमारा डाटा है उसको मैनेज करना, क्रिएट करना, और फिर उसके लिए मेमोरी को प्रोवाइड करना, और मेमोरी को आगे फर्दर फ्यूचर यूज़ के लिए भी उसको क्लीन अप करते रहना, राइट? सो द नेक्स्ट इज एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर. अभी हमने बात की थी सिस्टम सॉफ्टवेयर की, अब हम बात करते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, मीन्स जो हम खुद अप्लाई कर सकते हैं. लाइक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इज अ सेट ऑफ प्रोग्राम्स डेवलप्ड बाय प्रोग्रामर्स इन ऑर्डर टू परफॉर्म स्पेसिफिक टास्क. जो भी हमारे टास्क हैं उसके अकॉर्डिंग हम प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, और देन उसको हम अपना एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हैं कंप्यूटर में. दे मे बी इंस्टॉल्ड ऑन अ कंप्यूटर डिपेंडिंग अपॉन द यूज़र्स रिक्वायरमेंट. हमारी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, यूज़र की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम उसको इंस्टॉल कर सकते हैं. देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर दैट हेल्प इन डूइंग स्पेसिफिक टाइप्स ऑफ जॉब्स. ओके, सो वेरियस टाइप्स ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर दैट हेल्प इन डूइंग स्पेसिफिक टाइप्स ऑफ जॉब्स आर एज फॉलो. अब डिफरेंट टाइप्स की जॉब है उसको करने के लिए डिफरेंट एप्लीकेशंस हैं. द फर्स्ट वन इज वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर. इसका आइकन ये गिवन है आपके पास. ओके, दिस टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर हेल्प्स अस टू क्रिएट टेक्स्ट बेस्ड डॉक्यूमेंट्स लाइक लेटर्स, स्टोरीज, एसे एट्सेट्रा. अगर हमें कोई लेटर लिखना है, स्टोरी लिखनी है, तो हम किसकी हेल्प ले सकते हैं? वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर. यू कैन एड इट फॉर्मेट एंड प्रिंट द टेक्स्ट एंड ग्राफिक्स इन अ डॉक्यूमेंट. हम उसमें कुछ चेंजेस करना चाहें, उसको फॉर्मेट करना चाहें, उसको एडिट करना चाहें, वॉट एवर कुछ ग्राफिक इमेज हो, तो हम इसकी हेल्प से वी कैन डू. एग्जाम्पल्स ऑफ वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर आर MS Word, ओपन ऑफिस डॉट ORG Writer, एट्सेट्रा. ओके, तो आपको एग्जाम्पल भी लर्न करने हैं और उनकी वर्किंग को भी माइंड में रखना है. नाउ द नेक्स्ट इज स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर. अब इस सॉफ्टवेयर का क्या वर्क है? स्प्रेडशीट दीज हेल्प यू टू परफॉर्म कैलकुलेशंस एंड एनालाइज डेटा इन द डिजायर्ड मैनर. Examples of spreadsheet software are MS Excel, OpenOffice.org, CALC, calculation means, CALC, etc. Okay, देखो यहाँ पे OpenOffice.org writer है, writing का हमें काम करना है, तो वो आ गया आपका word processing में, और यहाँ पे spreadsheet का क्या है? Organize करने का है, तो इसलिए यहाँ पे क्या बोल दिया? OpenOffice.org, calculation. दी सॉफ्टवेयर हेल्प यू टू परफॉर्म कैलकुलेशन. कैलकुलेशन को परफॉर्म करने के लिए स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर इज वेरी असेंशियल. द नेक्स्ट इज प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर. प्रेजेंटेशन यानी हमें कुछ प्रेजेंट करना है, सो इट्स आइकन इज लाइक दिस पी पावर पॉइंट 2021 ओवर हियर. दिस काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर आई यूज टू प्रेजेंट एन आइडिया और कॉन्सेप्ट लाइवली. कुछ हमें अपना कॉन्सेप्ट प्रेजेंट करना है, कुछ आइडिया दिखाना है, तो हम इसको लाइवली प्रेजेंट कर सकते हैं. दिस सॉफ्टवेयर हेल्प्स यू टू क्रिएट एंड डिस्प्ले स्लाइड्स ऑन अ कंप्यूटर फॉर एजुकेशनल एंड बिजनेस पर्पस. कोई भी हमारा पर्पस है, बिजनेस पर्पस है, एजुकेशनल पर्पस है, हम उसके लिए स्लाइड्स बना सकते हैं
इसकी हेल्प से। सो एग्जाम्पल्स ऑफ प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर आर MS PowerPoint, OpenOffice.org, Impress. ओके, सो यू हैव टू कीप इन माइंड दीज सॉफ्टवेयर एंड देयर वर्किंग एंड द एग्जाम्पल्स। नाउ ग्राफिक सॉफ्टवेयर, दे अलाउ यू टू क्रिएट एंड एडिट इमेजेस। हमें कुछ भी इमेजेस को क्रिएट करना है या एडिट करना है, इट अलाउज अस टू डू दैट। एग्जाम्पल्स ऑफ ग्राफिक सॉफ्टवेयर आर क्रीटा, पेंट, 3D, एटसेट्रा। ओके, नाउ द नेक्स्ट इज DTP सॉफ्टवेयर, आप देख सकते हैं कोरल ड्रॉ, इट इज गिवन ओवर हियर। DTP स्टैंड्स फॉर डेस्कटॉप पब्लिशिंग। सो दिस सॉफ्टवेयर इज यूज फॉर क्रिएटिंग डिजाइन एंड लेआउट्स ऑफ बुक्स, न्यूज़पेपर्स, ब्रोशर्स, मैगजीन्स एक्सेट्रा। आपने देखा होगा स्कूल मैगजीन्स होती हैं, स्कूल बुक्स होती हैं, नोटबुक्स होती हैं, तो उनकी डिज़ाइनिंग के लिए दिस सॉफ्टवेयर इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। सो एग्जाम्पल्स ऑफ DTP सॉफ्टवेयर आर कोरल ड्रॉ, एडोब इन डिज़ाइन, क्वैक एक्सप्रेस एक्सेट्रा। नाउ मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर, सो विंडोज मीडिया प्लेयर, यू कैन सी दिस आइकन वन एग्जाम्पल। सो मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर लेट्स यू कंबाइन इमेजेस, टेक्स्ट, साउंड, एनिमेशंस एंड वीडियोस टू क्रिएट एन इंटरैक्टिव सॉफ्टवेयर। मल्टीमीडिया, जैसे नाम से मल्टी, सो मेनी, लाइक साउंड्स हैं इसमें, इमेजेस हैं, टेक्स्ट है, एनिमेशंस हैं, तो उनको क्रिएट करना, राइट? सो एन एग्जाम्पल ऑफ मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर आर Adobe Flash, विंडोज मीडिया प्लेयर एंड वीडियो एडिटर। तो यू हैव टू कीप इन माइंड विच सॉफ्टवेयर आर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, उनके क्या यूजेज हैं, क्या फंक्शंस हैं और उनके क्या एग्जाम्पल्स हैं, राइट? सो डू यू वॉन्ट टू सी इट वंस अगेन? लाइक ग्राफिक सॉफ्टवेयर, दे अलाउ यू टू क्रिएट एंड एडिट इमेजेस। एग्जाम्पल्स ऑफ ग्राफिक सॉफ्टवेयर आर क्रीटा, पेंट, 3D, राइट? नाउ DTP सॉफ्टवेयर, वन एग्जाम्पल इज दिस कोरल ड्रॉ। DTP स्टैंड्स फॉर डेस्कटॉप पब्लिशिंग। दिस सॉफ्टवेयर इज यूज फॉर क्रिएटिंग डिजाइंस एंड लेआउट्स ऑफ बुक्स, न्यूज़पेपर्स, ब्रोशर एंड मैगजीन्स। एग्जाम्पल्स ऑफ DTP आर कोरल ड्रॉ, एडोब इन डिजाइन, क्वैक एक्सप्रेस एटसेट्रा। देन मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर, इट्स आइकन वन एग्जाम्पल इज गिवन ओवर हियर, विंडोज मीडिया प्लेयर। सो मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर लेट्स यू कंबाइन इमेजेस, टेक्स्ट, साउंड, एनिमेशंस एंड वीडियोस टू क्रिएट एन इंटरैक्टिव सॉफ्टवेयर। एन एग्जाम्पल ऑफ मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर आर Adobe Flash, विंडोज मीडिया प्लेयर एंड वीडियो एडिटर। सो आई होप इट्स क्लियर टू यू। So now there is one exercise for you, let us do. Complete the table using the list of software given below. आपके पास कुछ examples given है different types of software, हमें इसे complete करना है. The first one is word processing software. So what you can write over here, this is MS Word, okay? The second one is स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर किस में आएगा, MS Excel, ओके? देन आप लिख दें MS Microsoft Excel। नाउ प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर, हम किसकी हेल्प से प्रेजेंटेशन कर सकते हैं, दैट इज माइक्रोसॉफ्ट PowerPoint, राइट? देन ग्राफिक सॉफ्टवेयर, किसकी हेल्प से हम ग्राफिक सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हैं, दैट इज पेंट, 3D, ओके? नाउ DTP सॉफ्टवेयर, दैट इज कोरल ड्रॉ। कोई भी हमें मैगजीन या कुछ भी नोटबुक या बुक्स की डिजाइनिंग करनी है तो वी यूज दिस सॉफ्टवेयर, एंड एग्जाम्पल ऑफ दिस इज कोरल ड्रॉ। And multimedia software, that is Windows Media Player. Fine? तो आपने
एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के नेम्स भी आपको लर्न होने चाहिए और उसके कुछ एग्जांपल्स भी यू हैव टू कीप इन माइंड. ओके, दीज आर इजी. आप इसको दोबारा एक बार लर्न करेंगे, दो तीन बार प्रैक्टिस करेंगे, इट वुड बी मोर क्लियर टू यू. आई होप इट्स क्लियर टू यू नाउ. नाउ कंप्यूटर मैनर्स. व्हाइल यूजिंग कंप्यूटर्स वी शुड रिमेंबर द फॉलोइंग थिंग्स. द फर्स्ट वन, बी सेफ, इट वर्क्स ऑन इलेक्ट्रिसिटी. ओके, द सेकेंड वन, बी जेंटल, इट इज डेलिकेट. राइट, कीप इट क्लीन, इट इज सेंसिटिव टू डस्ट. कीप अ करेक्ट पोस्चर, इट कैन कॉज इंजरी. एंड देन शेयर इक्वली, इट इज फॉर एवरी वन. नाउ लेट इज रिवाइंड. सॉफ्टवेयर इज अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन दैट टेल्स अ कंप्यूटर हाउ टू परफॉर्म अ स्पेसिफिक टास्क. Now, the next is software is necessary to make the computer hardware work. You cannot touch software as you can do with hardware. System software is a collection of programs that controls the overall operation and working of the computer system. The operating system is an example of system software. The operating system controls the overall activities of a computer. It acts as an interface between the user and the hardware and enables them to work together. Application software is a set of programs developed by programmers in order to perform specific tasks. There are different types of application software that help in doing specific types of jobs. Okay? So, I have explained to you. I hope it's clear to you. Any problem, we can discuss it. Now, come to the exercise. A part, take the correct option. The first one is, dash is a set of instructions that tells a computer how to perform a specific task. That is software. The operating system OS is an example of dash software. Kis type ka ye software hai? That is system. सिस्टम में होता है ऑलरेडी. नाउ द थर्ड वन, iOS एंड एंड्रॉयड आर एग्जांपल्स ऑफ डैश ऑपरेटिंग सिस्टम. विच वन? मोबाइल बेस्ड. ओके, एंड द फोर्थ वन, डैश सॉफ्टवेयर हेल्प्स अस टू क्रिएट टेक्स्ट बेस्ड डॉक्यूमेंट्स लाइक लेटर्स, स्टोरीज, एसे एटसेट्रा. किसकी हेल्प से हम ये कर सकते हैं? दैट इज वर्ड प्रोसेसिंग. ओके, आई होप इट्स क्लियर टू यू. Now we are coming to filling the blanks. The first one, dash is referred to as a set of programs, that is software. Okay, it is a set of programs. The second one, software is necessary to make the computer hardware work. Software hoga tabhi computer ka jo hardware hai wo work karega, right? Then the third one, the dash controls the overall activities of a computer. Kaun control karta hai overall activities ko? That is OS, operating system. So fourth one, dash software helps you to perform calculation and analyze data in the desired manner. That is spreadsheet. Okay, spreadsheet software. Now the next is, dash software is used for creating designs and layouts of books, newspapers, brochures, magazines, etc. That is what? That is the which software? That is DTP, desktop. Okay, so this software is used for designing the books, layouts of magazines, etc. Now the C part, right, true or false. The first one, the operating system controls the working of all input and output devices. Yes, this is true. The second one, system software may be installed on a computer depending upon the user's requirement. No, system software is already in the system. Okay, application software hum install karte hain. So this is false. The third one, graphic software allows you to create and edit images. Yes, this is true. The fourth one, Adobe Flash is an example of multimedia software. Yes, this is also true.
द फिफ्थ वन, डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर आर यूज फॉर डिफरेंट टाइप्स ऑफ वर्क. येस दिस इज ट्रू. ओके सो आई होप इट्स क्लियर टू यू. नाउ द नेक्स्ट इज, नाउ डी पार्ट आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन. द फर्स्ट वन, डिफाइन द टर्म कंप्यूटर सॉफ्टवेयर. हमने भी कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के बारे में पढ़ा है, ये एक्चुअली में है क्या, इसको हम टच नहीं कर सकते हैं. लाइक हार्डवेयर, हार्डवेयर पार्ट्स को हम देख सकते हैं, टच कर सकते हैं, बट सॉफ्टवेयर को हम टच नहीं कर सकते. हाउ टू डिफाइन इट, इट इज़ द सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस विच वी गिव टू कंप्यूटर टू वर्क ऑल द पार्ट्स इफेक्टली एफिशेंटली. ओके सो इट इज़ अ प्रोग्रामिंग, राइट. सो लाइक ऑपरेटिंग सिस्टम इज द एग्जाम्पल ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर. एंड देर आर टू टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर, वन इज सिस्टम एंड वन इज एप्लीकेशन. Now the second one, name the different types of software. As I told you, one is system software and one is application software. System software kya hai? Jo already computer mein installed hai. Aur application software kya hai? Jo programmer develop karte hai apni requirement ke according. To aap isme example de sakte hai system software ka, operating system like Windows, Linux, Unix, okay. और ऐसे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर हैं जो भी हमने किया था. लाइक वी हैव डन डीटीपी, वी हैव डन ग्राफिक, सो लाइक दिस. नाउ द थर्ड वन, व्हाट डू यू मीन बाय एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर. एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है? विच आर डेवलप्ड बाय द प्रोग्रामर्स अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट्स. सपोज हमें कुछ अपना लेटर्स लिखने हैं या स्टोरीज लिखनी है, तो हम उसमें अपना MS Word डाल सकते हैं. दैट इज़ वॉट, दैट इज़ द एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर. हमें कुछ प्रेजेंटेशन बनानी है तो हम उसके लिए डेवलप कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू आर रिक्वायरमेंट. जो हम बनाते हैं, जो हमने खुद बना के कंप्यूटर में इंस्टॉल किया है, दैट इज़ द एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर. एंड देर आर सो मैनी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर. ओके लाइक मल्टी मीडिया हो गया, सो देर आर सो मैनी. द फोर्थ वन, व्हाट यू मीन बाय सिस्टम सॉफ्टवेयर. सिस्टम सॉफ्टवेयर दैट इज ऑलरेडी इन द कंप्यूटर सिस्टम. ओके लाइक दिस इज ऑपरेटिंग सिस्टम. ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है? जो सारी वर्किंग को कंट्रोल करता है, एक्टिविटीज को कंट्रोल करता है. सो ऑपरेटिंग सिस्टम, यू कैन गिव सम एग्जांपल्स, विंडोज 11, यूनिक्स, लिनक्स, लाइक दिस. नाउ फिफ्थ वन, गिव टू एग्जांपल्स ऑफ ईच एप्लीकेशन एंड सिस्टम सॉफ्टवेयर. अब हमें दो एग्जांपल देने हैं एप्लीकेशन एंड सिस्टम के. तो एप्लीकेशन का आप एग्जांपल क्या दे सकते हैं? लाइक पावर पॉइंट, डीटीपी जो मैगजीन्स की डिजाइनिंग के लिए यूज होता है, एमएस वर्ड. ओके सो देयर आर सो मैनी. ग्राफिक्स के लिए ऐसे सिस्टम सॉफ्टवेयर आप क्या कह सकते हैं? विंडोज 11, ओके, और लिनक्स और यूनिक्स. So these are system software. I hope it's clear to you. So thank you for watching this video. Stay connected with us till the next video. Have a nice day. Take care.